मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से जो खबर सामने आई उसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। सर्दी खांसी से राहत देने वाला सिरप बच्चों की जान लेने वाला जहर बन गया। 20 मासूम जिनकी किडनी फेल हो गई, 20 छोटे छोटे जीवन जो हमेशा के लिए शांत हो गए। लेकिन अब इस सिरप के पीछे की लापरवाही, धोखाधड़ी और मौत की साजिश का पर्दाफाश हो चुका है। मामला मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले से शुरू हुआ, जो देखते ही देखते देश के कई राज्यों में फैल गया। कई जगह पर सिरप से अनहोनी की घटनाएं सामने आई। वहीं जहां बच्चों में एक के बाद एक की तबीयत बिगड़ने की घटनाएं सामने आई। लक्षण थे उल्टी, बेहोशी, पेशाब रुकना और फिर कुछ ही घंटों में किडनी फेल होने की स्थिति। 20 बच्चों की मौत और एक ही सिरप, कोल्ड्रिफ कफ सिरप। डॉक्टरों ने जब जांच की तो सामने आया कि इन सभी बच्चों ने एक ही कप सिरप पिया था, कोल्ड्रिफ, जो चेन्नई की कंपनी श्रीशन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया गया था। अब सवाल यह है कि एक खांसी की दवा कैसे मौत का घूंट बन गई। पता चला इस सिरप में 46.2% डायएथिलीन ग्लाइकॉल, जिसे हम DEG कहते हैं, मौजूद था। डायएथिलीन ग्लाइकॉल यानी एक ऐसा केमिकल जो इंडस्ट्रियल यूज में इस्तेमाल होता है। हां साहब, इंडस्ट्रियल यूज में, जैसे ब्रेक ऑयल, पेंट और क्लीनिंग सॉल्यूशन में। यह वही केमिकल है जो 1990 और 2022 में भी बच्चों की मौत का कारण बन चुका है। पहले हिमाचल, फिर गंबिया। डायएथिलीन ग्लाइकॉल शरीर के अंदर जाकर किडनी को पूरी तरह से डैमेज कर देता है। साफ करेगा तो ही है। जो केमिकल के तौर पर यूज किया जाना चाहिए, जो इंडस्ट्रियल चीजों में यूज होता है, अगर वो इंसान के लिए यूज किया जाएगा तो किडनी तो फेल होगी। और यही हुआ छिंदवाड़ा में। मासूमों की किडनी ने काम करना बंद कर दिया। अब बात करते हैं उस कंपनी की जिसने ये जहर तैयार किया, यानी श्रीशन फार्मा, जिसका मालिक है रंगनाथन रंगराजन। मध्य प्रदेश पुलिस की SIT टीम ने जब जांच शुरू की तो पाया गया कि कंपनी ने ना तो सही टेस्ट रिपोर्ट जमा की थी और ना ही क्वालिटी कंट्रोल का कोई प्रमाण मौजूद था। कंपनी ने डायएथिलीन ग्लाइकॉल को ग्लिसरीन बताकर इस्तेमाल किया, जिससे दवा की लागत तो घट गई, लेकिन बढ़ गया मौत का खतरा। और अब सबसे बड़ी खबर, मध्य प्रदेश पुलिस ने इस मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए श्रीशन फार्मा के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। रंगनाथन को MP पुलिस की SIT ने चेन्नई के अशोक नगर इलाके से पकड़ा। उस पर छिंदवाड़ा पुलिस ने 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित किया था। पुलिस ने तमिलनाडु पुलिस की मदद से उसे गिरफ्तार किया। अब उससे पूछताछ जारी है कि आखिर इतनी बड़ी लापरवाही के बावजूद कंपनी ने उत्पादन क्यों नहीं रोका। SIT ने कंपनी के चेन्नई ऑफिस और कांचीपुरम फैक्ट्री दोनों जगह छापा मारा। जहां पाया गया वहां सेफ्टी स्टैंडर्ड का घोर उल्लंघन, और यह सब चल रहा था लंबे वक्त से। तमिलनाडु सरकार ने कंपनी का लाइसेंस तत्काल सस्पेंड कर दिया, फैक्ट्री सील कर दी गई और कंपनी को शो कॉज नोटिस जारी हुआ। मतलब साफ है, जिस सिरप ने बच्चों की जान ली वो ना सिर्फ निगरानी में चूक का नतीजा था, बल्कि लालच और सिस्टम की खामियों का भी नतीजा था। छिंदवाड़ा, जबलपुर और आसपास के इलाकों के उन घरों में सन्नाटा पसरा हुआ है साहब, जहां कभी बच्चों की खिलखिलाहट गूंजा करती थी। किसी मां की गोद खाली हो गई, किसी पिता की आंखें, उम्मीद की किरण जो होती है ना साहब, वो बुझ गई। 20 छोटे छोटे जीवन जिनकी गलती बस इतनी थी कि उन्होंने डॉक्टर की बताई दवा पी ली। परिजनों का कहना है कि हमने सोचा था साहब खांसी है, ठीक होगी, पर हमारा तो बच्चा चला गया साहब। अब उन माओं की वो चीख
जो शायद अब पूरे सिस्टम के कानों तक गूंज रही है। लेकिन अब बात करेंगे सरकार की। मध्य प्रदेश सरकार ने इस मामले में विशेष जांच दल यानी एसआईटी बनाई और सभी जिलों में दवा दुकानों पर सैंपल चेकिंग शुरू कर दी। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को आदेश दिया कि ऐसी किसी भी दवा को तुरंत बैन किया जाए जिसमें रासायनिक असंतुलन का खतरा हो। वहीं केरल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र सरकारों ने भी कोल्ड ड्रिंक और उससे जुड़ी दवाओं की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। उत्तर प्रदेश में भी लगातार सर्च ऑपरेशन चल रहा है और योगी आदित्यनाथ ने सख्त हिदायत दी है कि तुरंत बैन लगाया जाए और जितने भी मेडिकल स्टोर्स हैं सबसे वहां पर इन सिरप को हटाया जाए जो छोटे बच्चों के लिए मौत का खतरा बना हुआ है। लेकिन सवाल यह है, क्या सिर्फ बैन करने से जिम्मेदारी खत्म हो जाती है या फिर ऐसी कंपनियों को कड़ी सजा मिलनी चाहिए जो बच्चों की जिंदगी से खिलवाड़ करती है। यह पहला मौका नहीं है जब दवाओं की क्वालिटी को लेकर सवाल उठे हैं। WHO की रिपोर्ट में पिछले 5 वर्षों में भारत से जुड़ी 10 से ज्यादा दवाइयां, 10 से ज्यादा ब्रांड्स पर क्वालिटी फेल का ठप्पा लग चुका है। आपको बता दें, गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और इंडोनेशिया में भी इसी तरह के कफ सिरप ने 100 से ज्यादा बच्चों की जान ली थी। क्या भारत की फार्मा इंडस्ट्री सिर्फ सस्ती दवा बनाने के नाम पर सेफ्टी से समझौता कर रही है? क्या हमारे पास बच्चों के लिए सुरक्षित सिरप टेस्टिंग सिस्टम नहीं है? यह सवाल है साहब, जिनके जवाब सिर्फ जांच से नहीं होगा बल्कि नीति निर्माण से आने चाहिए। इस पूरी कहानी में 3 स्तर की चूक है और वो साफ तौर पर देखने को मिल रही है। कंपनी की लालच भरी लापरवाही, सरकार और दवा नियंत्रण विभाग की धीमी प्रतिक्रिया और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण, सिस्टम की असंवेदनशीलता। अगर शुरुआती जांच में सिरप के सैंपल ठीक से टेस्ट किए गए होते तो शायद ये 20 मासूम आज जिंदा होते। छिंदवाड़ा के उन 20 मासूमों की आत्मा भी सवाल पूछ रही है, क्यों उनके साथ ऐसा हुआ? क्यों उनकी मौत को बस दुर्घटना कहा गया? हर मां को डर है कहीं दवा की शीशी में जहर ना मिल जाए साहब, कहीं इलाज की जगह मौत ना मिल जाए। कैसे भरोसा होगा लोगों को? कोल्ड ड्रिंक सिरप का नाम अब सिर्फ एक ब्रांड नहीं है बल्कि लापरवाही की मिसाल बन गया है। अब यह सरकार दवा कंपनियों और पूरे सिस्टम पर है कि वो इस बार दोषियों को सिर्फ जांच में ना दबा दें बल्कि ऐसा कानून बनाए जिससे किसी और के घर की रोशनी कभी ना बुझे। तो साहब, ये थी बच्चों की मौत के पीछे छिपी दवा इंडस्ट्री की कहानी, जहां जहर बोतल में बंद होकर दवा बन गया। अब वक्त है कि सिस्टम जागे, क्योंकि यह सिर्फ छिंदवाड़ा का मामला नहीं है बल्कि पूरे भारत की सेहत का सवाल है और हर किसी की जिंदगी का भी। जागना सरकार को है, जागना सारे सिस्टम को है और जो भी लोग हैं इसके पीछे, उनके खिलाफ सिर्फ और सिर्फ सख्त कार्रवाई, ताकि कोई दोबारा ऐसा करे तो उसकी रूह कांप जाए। धन्यवाद।